बताओ। अरे जो होता रहता। हाँ अभी वहाँ पे जाओगे, वहाँ पे कहोगे आई मैं ब्लॉग नहीं बनाता भाई, तू बनाता ब्लॉग। ब्लॉग तो मैं बना ही रहा हूँ। अरे लो भाई और भाई देखिए कौन सी वाली शर्ट पहन के आ रहा है इतनी गर्मी में। ठंड लग रही मुझे, रात में बुखार हो गया। अब तो रात में ठंड लगती है भाई, बुखार हो गया मुझे खांसी हो गई तो सुबह सही करी है। यहीं पे दिक्कत है, उधर उस एरिया में दिक्कत मैंने नहीं क्या हो गया था, मुझे लगा था हो गया काम साइड में। लगती कहाँ है? अचानक से बुखार हो गया। पौधा आता है। हाँ? विल्ला विल्ला कैनी ये यार शर्ट डाल दी है मैच के। गर्मी गर्मी हो। ये क्या ब्लेजर? अभी भी रंगे नहीं वो रेड टप वाला है। ये अभी मेरी शर्ट के बाद भाई फटेगी। हाँ? पता नहीं क्यों सही है, नहीं खाऊंगा दवाई नहीं खाऊंगा, पता नहीं फिर गर्मी लगने लगेगी। दवाई से और गर्मी होगी शरीर के अंदर। पैरासीटामोल खा के चल, जब पसीना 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 हो जाएगा। एक चीज बता साले, जूतों में तो हाइट ही नहीं है, जूतों में तो हाइट ही नहीं है। तो साले कितना लंबा हो फिर? मतलब क्या कहना चाह रहा बिल्कुल ही डाउन है इसमें। कह रहा तो पर- तो 1 इंच का गैप आता तो है। पहनना क्या होगा? हाइट भी वो वाले पहन के कोलगेट लगा ले नीचे, तुरंत साफ हो जाएंगे 2 मिनट ये में। पहनने पहनने क्यों खरीदेगा? तो फिर पहनने से क्यों बकचोदी क्यों दे रहा? उन्होंने कम बोला था, मैंने तो ठीक है, बिल्कुल सोच रहा हूँ पीछे लग रहा हूँ। भाई बीप लगा दो, वो बीप लगाते ही है, इसी घर वाले को देखते हैं। फैमिली व्लॉग बनाना होगा। इधर तो आओ, अरे इधर तो आओ। ब्लॉग नहीं बनाना, ब्लॉग इधर का बनना। इशारा कर रहे हो। वीडियो नहीं बन रही, इशारा कर रहे हो करके इधर बन रहे हो वीडियो। इधर तो आओ, काम है। इधर आना है, बस इधर आना है भाई। करना क्या नहीं, आना है। ये बताओ, मार लो ये मोबाइल लग रहा है ये आ, अबे ये पता है, ये बाहर वाला एस्थेटिक बन रहा है। यहाँ वाला एस्थेटिक फिट तो पा नहीं रहा है। ये कपड़े मार दो, ब्लैक शर्ट ब्लैक पैंट ब्लैक पैंट तो मस्त लगाएंगे। और क्या। चलो भाई, कैब बुक भी आ गई अपनी। तो ये है ना भाई, चलो। और अंकल बढ़िया? गेट बंद कर दो। हाँ? गेट बंद नहीं हुआ। गेट बंद नहीं हुआ? बोल दिया तो नहीं हुआ। नहीं बोल दे भाई, भाई चुप कर रही। आवाज तेरे में आ रही है फोन में। किसका? अब किसी में नहीं आ रही भाई, जियो में। यारी से बोल दे भाई, तेरे से समझ लेंगे। वो बताएगा। लक्की पिन नंबर बताइए। हेलो, एक सेकंड। ऊंची आवाज में बात करने की जरूरत नहीं है। सुनो मेरे ये बताओ, नहीं मिल रहा। ठीक है, पी लो तब करते हैं। ठीक है। गैप कर लो करके। फलकाबाद से बसंत विहार का डाल देंगे तो उसी से पता चल जाएगा। का ना जो मॉल है ना, बसंत कुंज मॉल, तो उसके लिए लास्ट स्टेशन क्या पड़ता है? बसंत विहार। बसंत विहार का। बिल्कुल भाई। बस- वहाँ से बोल टर्नी लेके जाएंगे। बोल भाई, बसंत क्या विहार बोले? से कैब 500 रुपये बोल लिए? चूतिया है क्या? यहाँ से 250 वहाँ से 500, इतना दूर से। अरे देख कितना सिंपल है, देख एक ही बार बदलनी है। देख कालका जी मंदिर में बदलनी है। मान ही दे रहा पौवा। Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never
सेट है, मैंने ऐसे करा। हाँ है ना? हाँ, मेरी तो फोटो ही नहीं आई अच्छी। बात तेरी तो मेरी यारी अभी ये देख लग रहा बाउंसर देख। अगर तो बाउंसर है, मेरा बाउंसर बन कर है। वो लोग पता नहीं कहाँ गए, और तुम्हें दिखाता हूँ। भाई मुझे प्यास लग रही है, जूस पिला दो। मौसमी का जूस पिला दो। क्या है? 3.5 जमा रहा हूँ पूरा। पागल है क्या? बेइज्जती क्यों कर देता है हर बार? पर्सनल होता है वो बात अलग है यार, तो पब्लिकली कर रहा। हाँ नहीं तो क्या है बोलूँ उसके बारे में तुम्हें? पब्लिक में बेइज्जती मारता है, पर्सनल बात अलग है। पर्सनल बातें अलग होती है, पब्लिक में क्यों? इट्स नॉट अ फेयर। सही बात नहीं लगती हैं भाई? पब्लिक में बेइज्जती क्यों मारो, पर्सनल में मारो। शर्ट तेरी बहू के लिए सैंडल ले ले यहाँ से। हाँ भाई, इसकी बहू का नाम बता दो कमेंट करके, क्या होगा? बता दो कहाँ पे, ऊपर है? ऊपर है से ही है, बता दो। तो अबे उधर तो इंटरनेट तो पहले फ्लोर से है। क्या भक्का ना भाई? फोटो तो नहीं हो, मैं कहीं और हूँ भाई। क्या मिला? अब क्या हो गया? मूड खराब था क्या उस टाइम? क्या हो ऐसा क्या है? मूड खराब मत करा करो यार, ये तो ऐसे ही हैं छपरी लोग साले, जैतपुर के गवार। हमें देखो, हम कहाँ रहते हैं? हम भी जैतपुर में रहते हैं। आज रात में आ रही ना सर। एक शब्द भी नहीं आता मुझे। देखो यस और नो आता है बस। मार बोलना है। यस और नो आता है, इस एमआर भी नहीं सीखा मैंने। इस एमआर हाँ, और क्या? अब जब तो पास हो गया था। नहीं तो और कैसे पास हो गया? घूमे हैं भाई, क्या बताऊँ। इनका काम वाम भी हो गया और अपना घूम काम भी लिया। ऐसे जाते तो कॉलेज भी, घूमते तो वहाँ भी। हाँ अब 24 मिनट जाम है भाई, लंबा चौड़ा। 24 मिनट क्या, अभी तो 15 मिनट लगता है मुश्किल से मुश्किल। क्या यार।